नमस्कार दोस्तों, पेश है मेरी नई कविता इश्क में चोचले बड़े थे। कविता के शीर्षक के बाद कुछ बताने की ज़रूरत पड़ती नहीं है, बस आप कविता का मज़ा लें और लुत्फ़ उठाएं। तो इश्क में चोचले बड़े थे, उठा न सके नखरे उसके इश्क में चोचले बड़े थे, उठा न सके नखरे उसके इश्क में चोचले बड़े थे। और कोशिशें बहुत करी हमने, शुरू में हौसले भी बड़े थे, और दिनों दिन उसके अरमान कुलाचे मारने लग गए थे। इश्क में खुश रखने और रहने के खर्चे बड़े थे, खर्चे बड़े थे। और देख के आपाधापी किनारा कर लिया हमने, और हम छोड़ रहे थे और पर लपकने को कई और लाइन में खड़े थे। और समझाने पे नहीं समझेगा, नशा ताज़ा जो चढ़ा है, जानता नहीं हैंगओवर नशा उतरने के बाद कितने सर दर्द झेलने पड़े थे। ऐसा नहीं कि आसानी से मिल गई थी मुझको, सच कहूँ तो उसको पाने के लिए बहुत पापड़ बेलने पड़े थे। और सारे के सारे पापड़ जब वो तल के खा गई, तो प्लेट में बचे हुए तेल मुझे ही पोंछने पड़े थे। और जैसे ही दाने डाले चूमने के लिए ढेरों पक्षी टूट पड़े। बहुत चाय मची थी, झाड़ी में घोंसले बड़े थे। और जब तलक दाने डालते रहे सब वाह वाह करते रहे। और झोली खाली होते ही बेआबरू हो हम वहाँ से निकाले गए थे। और शुरू में अक्ल कहाँ आती है, बह जाते हैं हवा के साथ। और बहते होशो हवास गवाया, जो भी हाथ में था वो खोने पड़े थे। अब जब तेज कदमों से उसके साथ चलना चाहा दोस्तों, तो जोरों से गिर पड़े। वहाँ पे फिसलन बड़े थे। और इश्क चीज़ ही ऐसी है, फंसा के रखती है, छूटने नहीं देता। आखिर संभालते भी तो क्या संभालते। वहाँ उलझन बड़े थे। और बारी से चीज़ों को दुरुस्त करते थक गए हम। जब भी थोड़ी देर को छोड़ा, देखा सारे के सारे फिर से बिखरे पड़े थे। और बच्चों सी आदत थी उसकी, कब तक हम बाप बन के संभालते। हमने थोड़ा हाथ छुड़ाया, वो सीने से चिपक के रो पड़े थे। हूँ परेशान उसके लिए, और अब सब्र भी जवाब देने लगा है। पर उसको ऐसे रोता कैसे छोड़ दूँ। बस यूं ही अटके पड़े थे। यही होता है इसमें दोस्तों। धन्यवाद।